अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप? तबीयत अच्छी है? तो आप सब अच्छे होंगे। ये वो एंटीक रेमेंटन का टाइपराइटर है जो मैंने OLX पे आपको यानी कि आपने देखा है, इसीलिए मैं इसकी वीडियो बना के आपको YouTube के ऊपर डाल के दे रहा हूँ। आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। इसमें आपको हर पुरानी चीज़ वर्किंग हालत में जो जिस तरह होगी वैसे आपको बयान की जाएगी और वैसे ही उसके बारे में बताया जाएगा। कीमत तो आपको OLX पे यानी कि बताई हुई है। मैं आपको ये यूज़ करके बताता हूँ, आप देखें। ये देखें, सारी चीज़ें इसकी बिल्कुल A1 अपनी कंडीशन में और अपनी हालत में, और ये बिल्कुल वर्किंग में है। ये आप देख सकते हैं, ये जो है रेमेंटन, ये इसकी अपनी बुकलेट है। पुरानी चीज़ है, अच्छी चीज़ है और ज़बरदस्त क्वालिटी में, अपनी हालत में। ये बॉक्स भी इसका अपना ही है, मैं आपको चेक करवा देता हूँ। आप देखें, ये बॉक्स का बकल है, ये बॉक्स का, ये इसका बॉक्स है, बिल्कुल फ्रेश हालत में। चैनल को लाइक भी कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। मैं आपको और भी ऐसी सारी अच्छी वीडियोज़ आपको बताता रहूँगा, दिखाता रहूँगा। थैंक यू।